बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व्यूअर्स, तनीज़ किचन की जानिब से आपको खुशामदीद है मेरी वर्कशॉप के अंदर। तो वर्कशॉप के अंदर आज हम क्या करने वाले हैं कि आज हम अपना ही माइक्रोवेव जो है वो जवाब देगा दिखाते हैं इसको क्या हुआ है। फिर मैं आपको इसको खोलना शुरू करेंगे और इससे खोलेंगे। कोई टेंशन नहीं लेनी, मैंने डायरेक्ट, चूँकि मुझे पता है इसमें क्या फॉल्ट है इसलिए मैंने डायरेक्ट लगाया, सीरीज़ में नहीं लगाया। तो इसको ऑन करते हैं। अब आप ये देख सकते हैं, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये काउंटर भी नहीं चल रहा, अंदर से मशीनरी चल रही है। तो देखते हैं क्या इसका सूरत हाल। इसको बंद कर देता हूँ। तो काउंटर भी नहीं चल रहा और मशीन अंदर से वो रिवॉल्विंग जो टर्न टेबल है वो चल रही है, हीटिंग नहीं कर रहा जी। तो ये दो फॉल्ट हो गए, एक काउंटर का ना चलना, दूसरा इसका हीटिंग ना करना। तो इसको खोलते हैं। तो खोलने के लिए यहाँ पर जितने भी पेज हैं हम इसकी बॉडी पर वो खोल लेते हैं और इनको संभाल कर रखते हैं। तो फर्स्ट टाइम ये खुल रहा है, इससे पहले ये नहीं खोला मैंने। इसके मॉडल का एक साथ एक मैंने खोला था जिसकी मैंने वीडियो भी बनाई हुई है। सबसे पहले हम इसका चेक करते हैं। यहाँ पर एक डायोड होता है वो चेक करेंगे, मैग्नेट्रॉन चेक करेंगे और फिर काउंटर चेक करेंगे, क्योंकि हीटिंग भी एक इशू आ रहा है इसको। तो इसको मैं ब्लोअर वगैरह मार देता हूँ, वैसे है साफ ही है। इससे पहले मैंने एक माइक्रोवेव खोल के रखा हुआ है, उसकी भी वीडियो वो मैंने जिनका था उन्हीं को दिया था। मैंने कहा इसका मैग्नेट्रॉन ले आओ, तो वो अभी तक मैग्नेट्रॉन नहीं आया, उसमें सिर्फ मैग्नेट्रॉन का मसला था। तो अब इसको देखते हैं कि क्या सूरत हाल है। मैग्नेट्रॉन चेक करते हैं सबसे पहले, बीप पर रख के, डायोड बीप पर। ये डायोड बीप का इकट्ठा सिंबल होता है। मैग्नेट्रॉन सही लग रहा है। इसका ये डायोड खोल के देखते हैं, लेकिन डायोड खोलने से पहले एहतियातन, वैसे तो ये खुद ही इसको डिस्चार्ज कर लेता है कैपेसिटर को, इस कैपेसिटर को डिस्चार्ज करना जरूरी होता है। ये देखिए मैंने प्लास इंसुलेटेड हैंडल से पकड़ के इसके दोनों टर्मिनल जो है वो शॉर्ट कर दिए। ये लाजमी चीज़ है। अच्छा जी, अब मैं एक तो इसका डायोड खोलता हूँ और दूसरा, अच्छा अब इस डायोड को चेक करने का क्या तरीका है। ये हाई फ्रीक्वेंसी डायोड होता है, ये आम इससे चेक नहीं होगा। तो इसको चेक करने के लिए हमें क्या करना होगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। अच्छा, तो व्यूअर्स, मैंने आपको जैसे बताया था कि आपको डायोड चेक करना बताऊंगा, तो आइए मैं आपको अब डायोड चेक करना बताऊं। ये आप ये देखें कि मैंने ये इस रेंज पे रखा हुआ है डायोड बीप पर, ठीक है। डायोड बीप पर मैंने रखा है। इसको थोड़ा सा मैं तिरछा कर दूँ, इसका यार जो स्टैंड टूट चुका है मेरी अपनी गलती की वजह से। की लाइट भी ऑन करते हैं, अब आपको बिल्कुल क्लियर नज़र आ रहा होगा। अच्छा, तो ये वो डायोड होता है जो कि माइक्रोवेव अन के अंदर लगता है, ठीक है। तो अब अगर आप इसको डायोड के तरीके से चेक करेंगे तो आपको क्या हासिल होगा। देखें, ये डायोड, इसकी एक प्रॉब यहाँ लगाएं, एक प्रॉब यहाँ लगाएं और मीटर की तरफ देखें, कुछ भी नहीं, ओवरलोड। ओके, इसको उल्टा करके वही प्रॉब यहाँ लगाएं, यहाँ लगाएं, कुछ भी नहीं, ठीक है। फिर कर देते हैं, कुछ भी नहीं। तो इसका मतलब ये है कि ये डायोड ख़राब है, ओपन है, नहीं, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो इसको चेक करने का तरीका ये कार ये होता है कि इसको हम बायस करेंगे, यानी इसको वोल्टेज
प्रोवाइड करेंगे। तो वोल्टेज प्रोवाइड करने के लिए एक बैटरी ले लें, 12 वोल्ट की बैटरी ले लें, 9 वोल्ट की बैटरी ले लें। तो मेरे पास इस वक्त 9 वोल्ट की बैटरी है, तो उससे इसको चेक कर लेते हैं। अच्छा जी, अब आप देखिएगा ज़रा, अब हमने इसको इस रेंज से हटाना है। ठीक है, इसको मैं 20 वोल्ट की रेंज पर ले जाता हूँ डीसी। ठीक है, 20 वोल्ट डीसी। इधर मैं इसको आपको लगा के दिखा देता हूँ दोनों प्रॉप्स। ये देखें, ये प्लस का साइन नज़र आ रहा होगा आपको यहाँ पर। ये देखें, ये प्लस का साइन है, प्लस पर प्लस लगाएंगे, माइनस पर माइनस लगाएंगे। ठीक है, ये तकरीबन 9 वोल्ट दे रहा है। ठीक है, ओके। अब मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पर ये देखिएगा आप, एक लाइन बनी हुई है। ठीक है, ये लाइन मैं इधर लगाता हूँ। अच्छा जी व्यूअर्स, अब आप ज़रा गौर से देखिएगा, ध्यान दीजिएगा। मीटर की स्क्रीन पर देखें आप। ठीक है, बैटरी हमने ले ली, ये इसका पॉजिटिव टर्मिनल है, नेगेटिव टर्मिनल है। तो अब 9 वोल्ट मैंने आपको चेक कराए थे। तो ऐसा करते हैं कि ये नेगेटिव प्रोब नेगेटिव के ऊपर रखता हूँ, और यहाँ पर मैं ये वाला जो नेगेटिव है ये मैं इसको यहाँ पर रखता हूँ। आप देखें कितने वोल्ट ड्रॉप हुए हैं। ठीक है, 9 से 3 वोल्ट पर आ गया, इसका मतलब वोल्टेज ड्रॉप हो रहे हैं। ठीक है, 6 वोल्ट ड्रॉप हुए हैं। इसको मैं उल्टा करके लगाता हूँ, तो अभी आप देखिएगा, अब आप देखिए कि कितने वोल्ट ड्रॉप हुए हैं। अब तकरीबन 4 वोल्ट ड्रॉप हुए हैं, 3.5 वोल्ट ड्रॉप हुए हैं। तो इसका मतलब ये है कि ये वोल्टेज ड्रॉप कर रहा है, एक साइड से रोक रहा है, एक साइड से ड्रॉप कर रहा है। तो यही इसका फंक्शन होता है। अगर आप आम डायोड चेक करेंगे तो उसका भी यही फंक्शन होता है। आपको एक आम डायोड चेक कराते हैं। ठीक है, आम कोई भी डायोड ले लें आप, जीनर डायोड हो या सिंपल प्लेन डायोड हो। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कि अच्छा, इसको अब हम यहीं पर चेक करें, क्योंकि इसकी अपनी जो वोल्टेज है वही काफ़ी होती है, मीटर की अपनी वोल्टेज ही काफ़ी होती है इसको चेक करने के लिए। तो ये मेरे पास एक डायोड है यहाँ पर लगे हुए जो सप्लाई केस के अंदर लगते हैं। ठीक है, ये देखें कि ये मैं आपको, ये एक आम डायोड है। ठीक है, यहाँ से ये देखिएगा आप कि एक साइड पर इसको बिल्कुल वोल्टेज पास नहीं हो रही, और एक साइड पर आपने देखा कि यहाँ पर ये रेजिस्टेंस आ रही है। ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि ये इसकी वोल्टेज जो मीटर की अपनी वोल्टेज है वो ये छोटे डायोड को ड्राइव कर लेती है, लेकिन इस डायोड को ड्राइव नहीं करती, क्योंकि ये हाई वोल्टेज हाई फ्रिक्वेंसी का वो डायोड है। तो ये इसलिए इसको ड्राइव नहीं करती। तो अब आपने उम्मीद है सीख लिया होगा कि ये डायोड कैसे चेक करते हैं। और अगर ये भी डायोड शॉर्ट हो, या तो ये शॉर्ट होगा, ठीक है, और या बिल्कुल ओपन होगा। ठीक है, अब ये आपको इस तरह बिल्कुल नहीं पता लगता कि ये क्या हो रहा है। ठीक है, यहाँ पर से ये ओपन ही नज़र आता है, लेकिन इस तरह का नहीं होता, ये बिल्कुल ठीक है। तो आइए मैं अब आपको ये काम ख़त्म करते हैं और फिर आपको दिखाते हैं। ट्रांसफार्मर भी चेक कर लेते हैं लगे हाथों। प्राइमरी है, और ये आ गई इसकी। अच्छा ये अच्छा, इसके माइक्रो स्विच 3 होते हैं। 2 नॉर्मली ओपन होते हैं, एक नॉर्मली क्लोज होता है। जब दरवाज़ा बंद करते हैं तो जो क्लोज वाला होगा वो ओपन हो जाएगा, और जो ओपन वाले होंगे वो क्लोज हो जाएगा, तो 2 क्लोज हो जाएंगे। तो देखते हैं जी, इसको मज़ीद खोलते हैं यहाँ से। इसका जो कार्ड है वो बाहर निकाल के देखते हैं कि कोई उसके अंदर कोई ट्रांजिस्टर वगैरह, कोई कैपेसिटर, डायोड वगैरह तो नहीं जला हुआ। तो व्यूअर्स, ये मैंने मैग्नेट्रॉन इसका निकाला है। तो इसकी प्राइमरी तो ठीक थी, जो इसके फिलामेंट होते हैं, दिस एक्ट्स लाइक अ ट्यूब। जो हमारे पास वेल्व होता है ना रेडियो में, जो पुराने वेल्व होते थे, तो ये उसकी तरह एक्ट करता है। ये इसके फिलामेंट हैं, या इसकी जो आप प्राइमरी कह रहे हैं, और सेकेंडरी में ये देखें, ये वाला यहाँ से माइक्रोवेव्स निकलती हैं। तो अब आप ये देख सकते हैं कि ये शॉर्ट हो चुका है।
गौर से देखिएगा, यहाँ से ये आपको नज़र आएगा कि शॉर्ट हुआ है, और शॉर्ट होने की वजह से हो सकता है किसी ने इसके अंदर मेटल की कोई प्लेट या कोई चीज़ रखी हुई हो और इसने करंट की है ज़्यादा ड्रॉ। जब करंट ज़्यादा ड्रॉ करेगा तो ये इस तरह की जो है ना, इसका सबब बन सकते हैं। तो सबसे पहले मैं ये देखता हूँ, अगर तो मेरे पास पड़ा हुआ कोई तो मैं इसके अंदर लगा के चेक करता हूँ, नहीं तो अदरवाइज़ ये मार्केट जाना पड़ेगा। जी तो दोस्तों, ये देख सकते हैं आप, ये मैंने यहाँ ले आया हूँ जी, मेड इन चाइना है। ये पहले वाला जो था वो मेड इन कोरिया था, मेड इन कोरिया, ठीक है। तो अब इसको इंस्टॉल करते हैं। दोस्तों, ये हो चुका फिट, और थोड़ी सी फिटिंग इसकी थोड़ी सी फ़र्क थी, लेकिन चलो मैंने किसी न किसी तरीके से कर ली। क्या करते हैं कि ये ठंडा पानी इसके अंदर रखते हैं। ट्रे मैंने निकाली हुई है इसकी, वो जो रिवॉल्विंग ट्रे, उसके ऊपर रख देते हैं, जो कपलर है उसके ऊपर रख देते हैं रोलर, और इसको बंद करके सीरीज़ में लगाएंगे पहले। ये देखें जी, ऑन हो गया। बल्ब की तरफ देख लें, इसका मतलब शॉर्टिंग नहीं है। तो इसको बंद करते हैं, ठीक है। तो इसको बंद करने के बाद मैं इसको डायरेक्ट लगा के देखता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो 20 सेकंड्स देखें जी, काउंटर भी चल रहा है, जो कि पहले नहीं चल रहा था, अब काउंटर भी चल रहा है। और अभी हम देखते हैं हमारी पानी गर्म हुआ या नहीं हुआ। ये लीजिए व्यूअर्स, तो खोलते हैं। जी, अच्छा खासा पानी गर्म हो चुका है। तो इसको अब क्लोज़ करते हैं और हवाले करते हैं। तो व्यूअर्स, ये देखा, हम DIY प्रोजेक्ट्स इस तरह हल करते हैं। और आप भी ज़रूर हमारी छोटी शॉर्ट ये वीडियोस देखा करें और अपने काम खुद किया करें बजाय मैकेनिक्स के पास जाने के। तो अब मैं आपको इसकी एक रेंज बता देता हूँ। ये जो यूज़ में होते हैं, ये मैगाट्रॉन्स, ये यूज़ में जो मैगाट्रॉन्स हैं, ये 1200-1300 रुपये में मिल जाते हैं। नए 2000 से 2500 रुपये में मिल जाते हैं। क्योंकि ये घर का अपना था, तो इस वजह से मैं ये 2500 रुपीज़ वाला लेके आया हूँ। सिर्फ 100 रुपीज़ लेके हैं। लेकिन अगर आप यही बाज़ार से ठीक करवाएंगे तो 1300 रुपीज़ वाला वो लगाएंगे और आपसे चार्ज करेंगे नए का, और आपसे लेंगे 5000 रुपीज़। तो ये इसमें मुझे एक खामी नज़र आ रही है। ये मैं अभी स्प्रे पेंट ला कर ये भी कर देता हूँ, तो ये ठीक हो जाएगा। तो मुझे दीजिए इजाज़त, दुआओं में याद रखें। हमारी रेसिपी आएगी नेक्स्ट, यहाँ देखते हैं कि DIY प्रोजेक्ट आता है, क्योंकि मेरे पास 2-3 DIY प्रोजेक्ट इकट्ठे हो गए हैं। तो अभी आपको वो भी दिखाएंगे इंशाल्लाह धीरे धीरे से। तो मुझे दीजिए इजाज़त, दुआओं में याद रखें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।